हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय मिनी व्लॉग। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को रियल लाइफ बताने वाली हूँ। बहुत बार उठ के तैयार होने का भी मन नहीं होता, तो आज मेरा वही बिल्कुल मन नहीं था तैयार होने का, क्योंकि आज हमारा ब्रीफिंग्स का टेस्ट था एंड ये मुझे सबसे बुरी चीज़ लगती है। एंड मुझे क्या, सबको ही बहुत बुरी चीज़ लगती है। सब पढ़ रहे थे एंड ये आप रिएक्शन देख के बता सकते हो कि सच्ची में इट्स लाइक सर दर्द करने वाली चीज़, बट ठीक है, ये करना ज़रूरी है। तो वी डिड दैट एंड फिर मैंने कहीं सोया खड़ी हो गई एंड आलू का पराठा एंड मसाला जीरा इज़ माई फेवरेट ड्रिंक। यहाँ पे मैं अपना हेयर स्टाइल थोड़ा रीडू कर रही थी क्योंकि ख़राब हो गया था एंड ये हमारा ब्रेक का टाइम था। यहाँ पे सब रेस्ट कर रहे थे, कुछ पढ़ रहे थे, मैं भी अपनी ब्रीफिंग याद करी थी एंड देन बहुत अच्छे से हमारा ब्रीफिंग अब सही है। लाइक प्लीज शेयर सब्सक्राइब।